असलामुअलैकुम दोस्तों, उम्मीद करना तुम खैरियत नाल होवोगे। तुसीं किहड़ा पानी वेख रहे हो, बन वेख रहे हो, ये दरिया सतलुज है ते पिंड किहड़ा लाला अमर सिंह है। तहसील मिंचनाबाद, ज़िला बहावलनगर का इलाका है। नवाई गाँव है लाला अमर सिंह। तो ये हवासती बन सी जिहड़ा टुट गया है। तो पानी किहड़ा हैगा वो बड़ी तेज़ी दे नाल पिंड की तरफ जांदा पिया। तो हज़ारां एकड़ के उत्ते किहड़ियां फसलां सी, झोना लगा हुआ सी, चावल की फसल सी, वो बिल्कुल ख़राब हो चुकी है, तबाह हो चुकी है। तो मझां का चारा भी खराब हो